बॉक्सर की कार को फोड़कर वहीं पास में फुटबॉल को लेकर आता है, जिसे फूटे कांच पर जमा कर जाता है और फुटबॉल की ड्रेस लेकर इस बंता के पास जाता है और बंता से ड्रेस पहनने को कहता है। जिसके बाद तो बंता की खुशी सातवें आसमान पर होती है, जिससे तो ये बंता जल्दी जल्दी लंबू की थी फुटबॉल की ड्रेस पहनने लगता है और जल्दी जल्दी कपड़े के जूते भी पहन लेता है। कभी यहाँ के बॉक्सर बहुत परेशान होता है कि उसकी कार किसने फोड़ दी, और तभी ये लंबू बंटा को तैयार करके वो फुटबॉल लाने भेजता है। लेकिन इस बंटा को तो पूरी बात पता ही नहीं होती, जिससे ये बॉक्सर अब जो बेचारे बंटा के साथ कहता है उससे पहले अगर आपके पास भी दो हाथ है तो प्लीज अपने प्यारे प्यारे हाथों से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसका नाम कॉमेंट में लिख दीजिएगा। तो जब ये बंटा फुटबॉल लेने आता है, जिसकी तो ये बॉक्सर का लगा देता है और ये चालक लंबू